क्या आपको भी बार बार सूखी खांसी परेशान करती है? रात में नींद खराब हो जाती है और गले में खुजली बनी रहती है? आइए जानते हैं सूखी खांसी के कारण, लक्षण और इसका आसान आयुर्वेदिक इलाज। सूखी खांसी, जिसे हम सूखी खांसी, बिना बलगम वाली खांसी या ड्राई कॉफ भी कहते हैं, वह खांसी होती है जिसमें व्यक्ति को बार बार खांसी तो आती है लेकिन बलगम यानी कि म्यूक्स नहीं निकलता। इस प्रकार की खांसी में गला सूखा हुआ लगता है, बार बार खुजली होती है, चुभन महसूस होती है, खांसी लगातार आती रहती है। ड्राई कॉफ का सबसे बड़ा कारण है गले की सूखावट। जब गले की नमी कम होती है तो नसें संवेदनशील हो जाती है, इससे खांसी बार बार ट्रिगर होती रहती है। कई बार यह खांसी रात में अधिक बढ़ जाती है क्योंकि हवा का तापमान कम हो जाना, गले का सूख जाना, लेटे समय एसिडिटी बढ़ना, साइलेंट रिफ्लेक्स, ये सभी चीजें रात में खांसी को और खराब करती है। सूखी खांसी के लक्षण: गले में खुजली। जब गले की अंदरूनी परत सूखने लगती है तो इरिटेशन बढ़ती है, इससे हल्की खुजली, लगातार खांसी करने का मन, गले में कुछ अटका हुआ महसूस होना, ये आम लक्षण है। गले में सूखापन। गला जब बहुत सूखा हो जाता है तो खांसी रुकती ही नहीं। सूखापन बढ़ने पर खांसी और ज़्यादा इरिटेट करती है। रात में खांसी बढ़ना, यह संकेत करता है कि गला दिन भर थका हुआ है, रात में हवा ठंडी है, एसिडिटी ट्रिगर होती है, इसे रात भर खांसी आती रहती है, नींद खराब होती है और सुबह सिर दर्द हो सकता है। आवाज़ का बैठना या भारी होना। लगातार खांसी की वजह से लोकल कॉर्ड थक जाता है, आवाज़ भारी, बैठी हुई या फटी हुई हो सकती है। छाती में जलन और दर्द। जब खांसी बहुत ज़्यादा आती है, छाती की मांसपेशियां खिंच जाती है, एसिडिटी, चेस्ट बर्निंग बढ़ती है, खांसी के दबाव से दर्द महसूस होता है, सांस लेने में दिक्कत। अस्थमा, ड्राई कॉफ या एलर्जी के मामले में खांसी के साथ साथ हल्की सांस फूलना भी हो सकता है। लगातार खांसी रुकना नहीं, यह दर्शाता है कि इरिटेशन लगातार बनी हुई है। कई बार यह पोस्ट वायरल ड्राई कफ हो सकता है जो 10 से 20 दिन तक रहता है। सूखी खांसी के कारण गहराई से समझें। एलर्जी। भारत में सूखी खांसी का सबसे बड़ा कारण यही है। एलर्जी हो सकती है धूल, पॉल्यूशन, पालतू जानवर, पुराने फर्नीचर की मिट्टी, परागकण, मौसम का बदलाव, इनसे गले की नसें संवेदनशील हो जाती है और खांसी बढ़ने लगती है। सर्दी जुकाम ठीक होने के 1-2 हफ्ते बाद भी सूखी खांसी रहना बिल्कुल सामान्य है। इसे पोस्ट वायरल कफ कहते हैं। इससे सूखी खांसी का सबसे बड़ा कारण सदमे में होता है और सूखापन बढ़ जाता है। प्रदूषण हवा में मौजूद कण सीधे गले पर असर करते हैं, इससे इरिटेशन, सूखापन, खांसी, अस्थमा बढ़ना सब होता है। एसिडिटी। यह ड्राई कॉफ का छुपा हुआ कारण है। एसिड रात में ऊपर आता है और गले को सूखा देता है। लक्षण: चेस्ट बर्निंग, खट्टी डकार, खाली पेट, खांसी। अस्थमा का सबसे सिम्टम्स है ड्राई कॉफ। कई बार व्यक्ति को खुद भी पता नहीं चलता है कि इसे अस्थमा है। दवाइयों का साइड इफेक्ट। बीपी और एसी इन्हिबिटर दवाइयों लगातार सूखी खांसी देती है। गले का इन्फेक्शन। थ्रोट इन्फेक्शन में गला लाल, सूखा और दर्द भरा महसूस होता है। सूखी खांसी के घरेलू उपाय: शहद और अदरक, यह नेचुरल एंटीसेप्टिक है। गले की जलन, खुजली और ड्राइनेस को तुरंत शांत करता है। तुलसी, अदरक, काली मिर्च की चाय, इससे रेगुलर सेवन से सूजन कम होती है, गले की सूखावट
कम, शरीर में वार्मथ मिलती है। भाप लेना, भाप हवा में नमी लाती है, इससे गले की ड्राइनेस कम होती है और इरिटेशन शुद्ध होती है। हल्दी वाला दूध, हल्दी में कर्क्यूमिन होता है जो इन्फेक्शन और स्वेलिंग को कम करता है। नमक के गरारे, गले की लालिमा कम होती है और इन्फेक्शन कंट्रोल में रहता है। गुनगुना पानी, वार्म वाटर पूरे दिन थोड़ा थोड़ा पीते रहे, गले की नमी बनी रहती है। सूखी खांसी में क्या खाए क्या न खाए, गुनगुना पानी, गरम सूप, दलिया और खिचड़ी, हल्दी दूध, शहद, तुलसी पत्ता, अदरक, गरम हर्बल चाय। क्या न खाए, आइसक्रीम, बहुत ठंडे पेय, तला भुना खाना, बहुत तीखा खाना, कोल्ड ड्रिंक और फ्रिज का पानी। वैद्य और डॉक्टर को कब दिखाएं? खांसी 2 हफ्तों से अधिक चली आ रही हो, बुखार 3 से 4 दिन से कम नहीं हो रहा, रात में सांस फूलती हो, सीने में जलन, दर्द या खट्टी डकारें आती हो, वजन तेजी से कम हो रहा हो, खांसी में खून आए, बच्चे बुजुर्ग की खांसी ज़्यादा बढ़ जाए, यह सभी संकेत बताते हैं कि आपको चिकित्सक की ज़रूरत है। अगर यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो अपने मित्रों और परिजनों को शेयर करें ताकि वह भी अपने जीवन में लाभ उठा सके। इसी के साथ जय धन्वंतरी, वंदे मातरम।